अगर आप अंग्रेजी दवा खा रहे हो तो एक बात ध्यान से समझ लो, इसके बहुत बड़े साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और ये साइड इफ़ेक्ट ऐसा होगा कि आपको पता चलते-चलते आप बहुत बड़ी बीमारी से ग्रस्त हो सकते हो। क्योंकि मैं भी थोड़ा साँस का प्रॉब्लम है, दवाइयाँ खा रहा था और लंबे समय से दवाई खा रहा था। मैंने देखा कि मुझे मेरा मेंटल जो सोचने की क्षमता है वो भी कम हो गई और मेरा एनर्जी लेवल धीरे-धीरे कम हो रहा था और दवाइयों का डोज़ भी बढ़ रहा था। तो मैंने जब आयुर्वेद समझा, आयुर्वेद की शक्ति को समझा, तो मैं बता रहा हूँ आपको कि आप भी अंग्रेजी दवा खाओ, लेकिन जल्दी से जल्दी आयुर्वेद की तरफ कन्वर्ट हो जाओ, नहीं तो आपको बहुत बड़ा एक साइड इफ़ेक्ट बीमारी झेलना पड़ेगा इस अंग्रेजी दवा की वजह से।